दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। उस दिन जो मैं आपको ट्रेन में बताई थी कि मुझे बहुत खांसी हो रही है, तो घर आई, मेरे दरवाजे पर आंवले का पेड़ है, तो उसका एक फल तोड़ करके और मेरी ननद की बताई कि आप उसको चूसिए, उसका रस मुँह में डाल के सूखा आंवला ही और उसका रस चूसिए, उससे खांसी में बहुत आराम होता है। तो मैं चूसी, मुझे बहुत आराम हुआ। तो आप लोग को भी अगर खांसी हो तो इसका इस्तेमाल करके देखिए, यदि फ़ायदा हो तो आप लोग भी कीजिए। मेरा अगर वीडियो आपको पसंद आए तो उसको लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू।